घुटनों के कटोरों को जवान कर देती हैं। ये तीन चीजें खत्म हो जाएंगी, कट-कट की आवाज। दरअसल बढ़ती उम्र और बदलती लाइफस्टाइल का असर हमारे शरीर पर नजर आने लगता है, जिसकी वजह से घुटने और जोड़ों का दर्द और हड्डियों से कट-कट की आवाज आने लगती है। जोड़ों से कट-कट की आवाज आने के पीछे का कारण जोड़ों के भीतर मौजूद द्रव में हवा के छोटे बुलबुलों का फूटना है, जो कि कई सारी गंभीर बीमारियों का संकेत हो सकता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि इस स्थिति में किन चीजों का सेवन करना चाहिए। जोड़ों से कट-कट की आवाज आना ओस्टियोआर्थराइटिस का संकेत हो सकता है, जो कि गठिया रोग होता है। अगर आप हड्डियों की कट-कट की आवाज से परेशान रहते हैं, तो रात को आधा चम्मच मेथी के दाने पानी में भिगो दें और इसे सुबह चबाकर खाएं। हड्डियों से कट-कट की आवाज आने का मतलब जोड़ों में लुब्रिकेंट की कमी का एक संकेत भी हो सकता है, जिसकी वजह कैल्शियम की कमी भी हो सकती है। ऐसे में कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए हल्दी वाला दूध पिए। इससे शरीर में कैल्शियम की पूर्ति होगी। भुने चने में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसे गुड़ के साथ खाने से हड्डियों की कमजोरी दूर की जा सकती है।